गड्ढे में बढ़ जाएंगे। बड़ी ना मैं तू कटो तो क्या ऊपर हो खा के करने की करवा ठीक है हां नहीं खाने उठा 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 ये चढ़ो ऊपर होना आराम हो ऊपर से हम सा चलना है लगा जाओ बीच में होता है यही गाड़ी कहूं बीच में है ये भी हो सके चलो ठीक जाना तो गारंटी दिखा एक बार ये रे दीजिए चलो हिसाब है ना और हम यार हम कहते ना तू और आ जानी है वो बढ़िया है सब कहां जी गनंदपुरी को मतलब चलो तो मैहरा जो ना हम फॉलो तो जानना है लगा फैल है ले जा दी अरे यार कौन तो लग गया जी बहुत नहीं बताओ ये दी ले जाओ ना हाँ रजा है भारी है मैं पहले गई थी एक बड़ी सी एक देर में एक जन को हो 40 रुपए का किलो 140 रुपए